अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे से खेल से ठीक ठाक है मजे में। सुबह सुबह देखो भाई, ये काम निकल आया। ये काम देखो, ये बाहर का जो है ना, बाहर से हमारा आया हुआ था ये बोर्ड। और ये बोर्ड के पता है नेट कौन से इसके अंदर। आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं और आज हमें एक दावत भी है। और वो दावत किस चीज की है, किसने दावत रखी है यार? वो दावत जो है ना, मुझे वॉशिंग मशीन जो लेके दी थी सेमी ऑटो, ये उसकी दावत है। और उस दावत के अंदर इतना वीआईपी और इतना स्पाइसी पुलाव बनाया ना, जबरदस्त किस्म का पुलाव बनाया है यार। वो पुलाव पता है कौन सा है? पूरी रेसिपी है उसकी। और रेसिपी के बाद वो जो पुलाव जो बना है ना, वो स्पाइसी अंडे वाला पुलाव बना है। बहुत ही जबरदस्त किस्म का पुलाव है यार, जबरदस्त किस्म का। ऐसी वीआईपी इसकी पूरी रेसिपी भी इसी व्लॉग में अंदर, पूरी रेसिपी और पुलाव में आपको दिखाऊंगा। वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। और यार पुलाव तो दिखा दो। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं। मुस्तफा मुस्तफा मंबाउ लिस्सफा सय्यिदुल अंबिया इश्अलू फिल वफा काना फी यतफीही लिलयतामा दिफा। ये देखिए फुल तड़के वाला वीआईपी स्पाइसी पुलाव आ गया। ये अंडे वाला है और ये देखिए ये आ गए अंडे, ये शिमला मिर्च आ गई और ये एक दूसरी मिर्च। ये देखिए पुलाव देखे सिर्फ कैसा बना हुआ है, ज़बरदस्त किस्म का है। अभी तो ये प्रोसेस में है, अभी तो ये चल रहा है। जब ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद देखिएगा। इस तरीके से देखें, क्वालिटी से चेक करें कैसा है। हाय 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 हाय, मज़ा आ गया खूब। वीआईपी ये देखें, ये आ गया अंडे, शिमला मिर्च आ गई, ये भी डालेंगे इसमें। मुस्तफा मुस्तफा मंबाउ लिस्सफा सय्यिदुल अंबिया इश्अलू फिल वफा काना फी यतफीही। हाय हाय, कैसे वीआईपी किस्म से और सबसे अच्छी क्वालिटी के राइस हैं। और ये राइस ऐसे ना कि 1-1.5 घंटे के बाद ना इसकी बिरयानी का पूरा शेप ही अलग कर देते, बिल्कुल शेप ही चेंज कर देते हैं, इतना वीआईपी किस्म के हैं। और ये देखें मुर्गी देखें, और इसके बाद देखें ये देखें हमने राइस भी इसके अंदर डाल दिए हैं। और ये राइस देखिए कैसे बने हुए हैं, कैसे इसको उबालना है, कैसे वीआईपी किस्म के। ये देखें बिल्कुल इसको मिला देना है, इधर वीआईपी हो जाएगी ना ये बिरयानी जो है ना। ये दावत तो बड़ी ज़बरदस्त दावत हो जाएगी। हाय हाय हाय, मज़ा आ जाएगा, मज़ा आ जाएगा, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। ये देखिए चेक करें, सिर्फ आप चेक करें। सुबह सुबह देखो भाई, ये काम निकला है। ये काम देखो, ये बाहर का जो है ना, बाहर से हमारा आया हुआ था ये बोर्ड। और ये बोर्ड के पता है नट कौन से इसके अंदर लगे हैं? इसके अंदर 3 मुंह वाले नट लगे थे, 3 मुंह वाले, देख रहे हैं? 3 पिन वाले हैं और ये कहीं पे मिल भी नहीं रहे थे। कितनी मुश्किलों से मैंने इसको खोले हैं, आप यकीन नहीं कर सकते। और ये अभी अंदर से कैसे खराब हो गया। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये बाहर से आया हुआ है। ये देखिए, ये यहाँ का नहीं है, ये नट देख रहे हैं आप? ये 3 वाले कितने मुश्किलों से इसको मैंने खोले हैं और तब जाके ये हुआ। इसकी तार, इसकी क्वालिटी ये देखेंगे कितना वीआईपी। ये यहाँ का नहीं है ना, ये बाहर का है, तभी तो इसकी क्वालिटी और इसकी जो चीज है ना, ये बड़ी वीआईपी बनाई हुई है। देखिए, तो आइए फिर इसको खोलते हैं। तो भाई इसको हम इससे खोलते हैं और फिर चेक करते हैं कि इसके अंदर मसला क्या हो गया। सारी की सारी लाइटें बंद हो गई हैं, चल ही नहीं रहा है, क्या हो गया खुद ब खुद। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं। बड़ा जबरदस्त है ये, यहाँ पे मिलता भी नहीं है ना। देखें जब मैं ये इससे खोल रहा था, पूरा नील पड़ गया पूरा। ये देखिए भाई, एक ने तो ये दम तोड़ दिए। अभी ये समझ में नहीं आ रहा है मुझे, तो बिल्कुल ये वाला समझ नहीं आ रहा है। इसको वहीं से चेक करवाते हैं। प्लस माइनस जो है ना इसमें मिक्स हो गया, इसीलिए ये ट्रिप कर रहा है। बहुत खतरनाक मसला हो गया। मसला बहुत जो है ना, मसला जो है ना बहुत ज्यादा सीरियस हो गया है, क्योंकि इसमें प्लस माइनस दोनों एक साथ हो चुके हैं। बहुत सीरियस हो चुका है मसला। तो आइए इसको फिर जल्द से जल्द है ना, पहली फुर्सत में इसको ये काम करते हैं।
जो यहाँ के जो होते हैं ना चार्जर, वो तो इजीली खुल जाते हैं, क्योंकि ये 1 मुँह वाला होता है, 4 मुँह वाला होता है पेशकश, 2 मुँह वाला है, 4 मुँह वाला होता है, ये तो 3 मुँह वाला है। 3 मुँह वाला कितना मुश्किल है खुलना। मेरा हाथ क्या है, पूरे हाथ पे मेरा नील पड़ चुका है। النور سكن في بيت حليمة السعدية، الله الله، والخير والبركة هلوا علينا هلوا. سكن قمر في دارها طلت ندية، الله الله، سيدنا النبي كان نور في बिल्कुल आखिरी बस ये बस तैयार होने ही वाला है। तो देखिए बिल्कुल इस तरीके से इसको चावल राइस को बिल्कुल सालन के साथ बिल्कुल मिला देना है। ये जो है ना, ये वो बिरयानी नहीं है, ये एक स्पाइसी पुलाव है, वो भी अंडे वाला पुलाव है। हाय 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 हाय, ये देखें आ गए अंडे, ये अंडे आ गए। अंडों को बिल्कुल उबालने के बाद अच्छी तरह से इसको इस तरीके से बिल्कुल काटना है कि ऊपर जो है ना बिल्कुल स्पाइस्ड किस्म का हो जाए ये बिरयानी। और ये देखें सलाद भी आ गया, नींबू भी आ गया, VIP किस्म की डिश हो गई है। ये देखें हाय हाय हाय, 1 2 3, ये देखें फुल स्पाइसी, ओहो हो ज़बरदस्त, हाय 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 हाय, मज़ा आ जाएगा। ये हो गई ना, ये दावत हो गई, ये आ गई ना, ये देखिए मज़ा आ जाएगा। आय हाय, अंडे देखें, ये चिकन अंडा, उसके अलावा जो है ना अंडे के बाद राइस की देखें। पुलाव जो बनाते हैं ना वो अक्सर मैंने देखा है वो इतना ख़ास नहीं होता है, लेकिन ये जो है ना बनाने का तरीका, वो जिस तरीके से बनाया है ना ये बिल्कुल अलग तरीके से, क्योंकि इसकी जो है ना देखें, आप खुद देखें, आपको वीडियो में देखें किस तरीके से आपको दिखाया जा रहा है कि देखें ये राइस, ये पत्ते, गरम मसाला भी बिल्कुल प्रॉपर तरीके से इसके अंदर डाला गया है। और उसके बाद देखें ये थोड़ा फ्रूट भी बनता है ना, क्योंकि इसमें फ्रूट जो है ना उसकी जो है ना वो खाना भी ज़रूरी है, क्योंकि इसके अंदर जो है ना फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा हैं और ये है भी बड़ी अच्छी चीज़। एक तो ये कीनू है और ऊपर से वो अमरूद है। ये देखें ऊपर देखें हमने ये नींबू का रस भी इसके ऊपर हमने डाल दिया। आय हाय हाय, VIP किस्म का हो गया ना, ये हो गया ना स्पाइसी, फुल स्पाइसी पुलाव। पुलाव कौन सा? अंडे वाला पुलाव, अंडे वाला फुल स्पाइसी पुलाव। हाय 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 हाय, मज़ा आ गया। आज तो भाई मज़ा ही आ जाएगा। हाय हाय, खूब चीज़ बना दी है। ये देख, जो चिकन है, जो आलू है, वो किस तरीके से देखें बिल्कुल है ना वो नरम हो चुका है कि बिल्कुल अच्छी अगर क्वालिटी की लेंगे तो आपकी पुलाव की भी जो क्वालिटी होगी ना वो VIP बनेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। VIP हो गया ना। ये थोड़ा सलाद भी होना चाहिए, जबरदस्त। VIP पुलाव खाते वक्त, बिरयानी खाते ना वो हजम जल्दी हो जाते हैं और है ना वो खाने में भी जो है ना लज्जत ज़्यादा आती है, मज़ा ज़्यादा आता है, हजम जल्दी कर जाता है मैदा। ये देखें ये अंडा भी आ गया, हाय हाय हाय, ये देखें बिल्कुल अंडे वाला VIP अंडे वाला पुलाव, चिकन अंडा। और उसके बाद जो है ना क्या यार क्या बताएं, बस खाने का जो मज़ा आ रहा है ना, हाय हाय हाय। मैं कहता हूँ ना कि पुलाव बनाओ ना तो पुलाव ऐसा बनाओ ना कि खाने वाला खुद बोले कि भाई आपने वाकई कोई रेसिपी बनाई है, कोई आपने पुलाव बनाया है। ऐसा नहीं, ऐसे तो सब जगह पे हमने पुलाव खाया है, लेकिन वो इतना ख़ास नहीं होता, एक्सपेंस नहीं होता है। और जो दूसरी बात ये है ना कि ना उसके अंदर वो पुलाव वाली क्वालिटी एक तो होती बिरयानी की तरह, मगर कहते हैं तो ये पुलाव है, तो आप खुद देखें। हाय हाय, मज़ा आ गया, क्या बात है। مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشقاله في الوفاء كان في يدفيه हाय हाय لله हाय, मज़ा आ गया। पुलाव खाने का ना अपना ही मज़ा है, वो भी अंडे वाला पुलाव, तो VIP किस्म का हो गया ना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, पुलाव अगर आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक शेयर और कमेंट लाजमी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।